ये हमारी डकलिंग्स हैं। This is so cute. हम ना छोड़ते। ईशा आपका कौन सा चूजा है? ये पिंक वाला। ओके आप मुझे इनके नाम बताओ सबके। इसका नाम है जम्बो। इसका नाम क्या है? चीचू। चीचू तो इसका नाम क्या है? ये मम्मा का कौन सा पहले बताओ। येलो। और पिंक वाला ईशा का? यस। और ये चीचू जो है इस क्या कर रहे हो? हो गया? ये मेरी डकलिंग्स हो गया। मेरी डकलिंग्स हैं। बाबा ये ना अंडा को भी निकाले। अंडा कब निकालेंगे? पाचड़ा थोड़ा निकालो बत्तखों के लिए। मां बत्तखों को खाना खिलाओ। ये मम्मा का फूल है। ओके और कोई नहीं। मैं आपका नहीं। ये मम्मा का फूल है और मम्मा का एक और भी फूल है। नहीं तोड़ो हम। हाँ नहीं मेरा फूल ये वाला मेरा फूल है। ये मेरा गोभी का फूल है। ये मम्मा का फूल है। ओके और कोई नहीं। ये मम्मा का फूल है। ओके और कोई नहीं। मैं आपका हम वीडियो बनाएंगे। चल चेहरा कर। पापा अम्मा के ऊपर चढ़ गया कोई। पापा जी अम्मा के ऊपर चढ़ गया था। ग्रीन वाला मुझे सही नहीं लग रहा। जी यार तो आंखें बंद कर रहा है। नहीं है बेबी ये छोटा है। तोते हमारे ये वाला बीमार बेचारा। क्या पर तो छोटे हैं। वो खुद भी तो बेबीज है ना अभी। मम्मा जी पड़ गए इनसे छोटे हैं फिर भी इनके बड़े हैं। कहाँ बड़े हैं? ये देखना है। इधर देखिए हमजा। इधर देखो हमजा। हमजा लुक हियर एंड स्माइल।